चावल की रसोई में आपका स्वागत है। आज मेरा कुछ भी बनाने का मन नहीं था, ना दाल ना रोटी। तो मैंने क्या किया, मेरे पास कुछ लेफ्ट ओवर राइस थे लंच के, तो मैंने बहुत ही टेस्टी सा डिनर बना दिया जस्ट इन 5 मिनट्स। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है 1 अनियन, 1 टोमेटो, 1 कैप्सिकम। इसको मैंने चॉप कर लिया था। तो आप गाइस 1 to 2 भी ले सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन द क्वांटिटी ऑफ राइस यू हैव। दिस इज़ 1 बाउल ऑफ बॉयल्ड राइस, बॉयल्ड जीरा राइस। आप सिंपल बॉयल्ड राइस अगर विदाउट जीरा है वो भी ले सकते हैं। तो एक मैंने कढ़ाई ली है, उसके अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल ऐड 2 to 3 टीस्पून ऑफ ऑयल। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो हम ऐड कर देंगे 1 टीस्पून ऑफ क्यूमिन सीड्स, जिसको हम जीरा कहते हैं। क्यूमिन सीड्स ऐड करने के बाद हमें इसको सॉटे करना है टिल द पॉपअप साउंड कम्स। तो जब पॉपअप साउंड आनी स्टार्ट हो जाएगी तो हमने सबसे पहले ऐड करना है गार्लिक। सो आई हैव टेकन 4 क्लोव्स ऑफ गार्लिक एंड मैंने उसको फाइनली चॉप कर लिया था। गार्लिक गिव्स अ वेरी गुड टेस्ट एक्चुअली। तो गार्लिक से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है एंड इट्स वेरी गुड फॉर हेल्थ ऑल्सो। तो ये देखिए, गार्लिक ऐड करने के बाद वी हैव टू वेट टिल इट गेट्स गोल्डन ब्राउन। तो जब हमारा गार्लिक गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, फ्लेम जो है मैंने हाई ही रखी है, तो हम क्या करेंगे, गोल्डन ब्राउन के बाद अपने अनियंस ऐड कर देंगे। अब जैसे कि इसका नाम है क्रंची राइस, तो जो अनियंस हैं वो हमें ट्रांसपेरेंट ही इसके अंदर रखने हैं। तो सॉटे इट फॉर 2 मिनट्स, तब तक जो हमारे अनियंस हैं दे गेट ट्रांसपेरेंट। देन वी विल ऐड 1 टीस्पून ऑफ जिंजर गार्लिक पेस्ट। नहीं अवेलेबल तो ना भी ऐड कीजिए, इट्स ऑप्शनल। ऐड करने के बाद इसको गिव इट अ मिक्स। देन वी विल ऐड टोमेटोज़ को ऐड करने के बाद गिव इट अ गुड मिक्स एंड आफ्टर 1 मिनट गाइज यू ऐड योर कैप्सिकम ऐड करने के बाद गिव अ गुड मिक्स एंड कुक इट फॉर 1 to 2 मिनट्स। जब हमारी वेजिटेबल्स कुक हो जाएंगी तो हम अपने मसाला ऐड करेंगे। मसालास के अंदर हमने क्या लेना है, सबसे पहले आई एम गोइंग टू ऐड सॉल्ट। तो 1 to 2 टीस्पून ऑफ सॉल्ट डिपेंडिंग अपॉन योर टेस्ट। अगर आपको जिस तरह से सॉल्ट पसंद है आप उसके अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। देन आई हैव टेकन हाफ टीस्पून ऑफ रेड चिली पाउडर एंड 1 टीस्पून ऑफ जीरा पाउडर। और मैंने कोई मसालाज नहीं लिए। तो ये देखिए, जीरा पाउडर ऐड करने के बाद गिव इट अ गुड मिक्स एंड देन इसको टैंगी टेस्ट देने के लिए तो हम टोमेटो केचप ऐड करेंगे। तो यू कैन ऑलवेज ऐड 2 to 3 टीस्पून ऑफ टोमेटो केचप। इट गिव्स अ वेरी गुड टेस्ट एंड मोर ओवर फ्लेवरिंग बहुत अच्छी आती है। तो 2 to 3 टीस्पून ऑफ टोमेटो केचप ऐड करने के बाद जस्ट गिव इट अ मिक्स एंड देन वी आर गोइंग टू ऐड आवर बॉयल्ड राइस ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। बहुत इजी रेसिपी है। मिक्स करने के बाद गाइस जब मिक्स हो जाएंगी, इसको हमें और कुक नहीं करना। हमने क्या करना है, अपना जो फ्लेम है वो बंद कर देना है। गाइस आप ना इसके ऊपर जो भुजिया आता है ना, खट्टा मीठा भुजिया और या मलाई से, वो ऐड कर सकते हैं। बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यू कैन ऑलवेज ऐड मोर ऑफ पीनट्स ऑल्सो। इट गिव्स अ वेरी गुड क्रंची टेस्ट। अगर ये आपको ईजी लगी हो, अच्छी लगी हो मेरी वीडियो, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो, कुछ भी बनाने का मन है तो गो फॉर इट। आप ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।